نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربي يسر ولا توسر وتمم بالخير، وبك نستعين يا فتاح يا عليم. اللهم فقهنا في الدين، اللهم قوينا في الدين، ربي زدني علما. آمين يا رب العالمين. إن شاء الله آج هم دورة ترجمة القرآن میں 16 پارہ جو ہمارا ریمیننگ 16 پارہ تھا ہم ان شاء اللہ اس کو مکمل کریں گے. ہم نے نصف جز مکمل کر لیا تھا، آدھا رہ گیا تھا، آدھا ہم آج مکمل کریں گے انشاءاللہ. سورہ طٰہٰ سے بگن کریں گے. سورہ طٰہٰ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان بار بار رحم فرمانے والا ہے. طٰہٰ کیا ہے؟ یہ حروف مقطعات ہیں، توڑ توڑ کے پڑھے جانے والے حروف ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایسے ہی پڑھا تو ہم نے اسے ایسے ہی پڑھا، اور اس کے معنی صرف اللہ اور اللہ کے رسول جانتے ہیں. طٰہٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نام بھی ہے، ٹھیک ہے. ہم نے یہ قرآن تم پر اس لیے نازل نہیں کیا ہے کہ تم مصیبت میں پڑ جاؤ، یہ تو ایک یاد دہانی ہے ہر اس شخص کے لیے جو ڈرے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اوپر یہ قرآن اس لیے نازل نہیں کیا گیا کہ آپ مطلب اس کے لیے مطلب اتنے ہلکان ہو جائیں آپ لوگوں کو ہدایت دینے کے لیے. اور ہدایت، کیونکہ اللہ رب العزت نے ہدایت اپنے ہاتھ میں رکھی ہے، تو آپ اپنے آپ کو اتنا پریشان نہ کر دیں کہ مطلب آپ مصیبت میں پڑ جائیں، ٹھیک ہے. تو ہم نے یہ قرآن آپ کو صرف تبلیغ بلاغ کے لیے دیا ہے، آپ لوگوں تک پہنچا دیں، اس پر عمل کریں اور دوسروں تک پہنچا دیں. یہ ایک یاد دہانی ہے، یعنی ریممبرنس ہے، ریمائنڈر ہے، تو دوسروں کو ریمائنڈ کروا دیجئے. ہر اس شخص کے لیے جو ڈرے، نازل کیا گیا ہے اس ذات کی طرف سے، یعنی اللہ کی طرف سے، جس نے پیدا کیا ہے زمین اور بلند آسمانوں کو. وہ رحمان کائنات کے تخت سلطنت پر جلوہ فرما ہے، مالک ہے ان سب چیزوں کا جو آسمانوں اور زمین میں ہے، اور جو زمین و آسمان کے درمیان میں ہے، اور جو مٹی کے نیچے ہے. تم چاہے اپنی بات پکار کر کہو، وہ تو چپکے سے کہی ہوئی بات بلکہ اس سے مخفی تر بات بھی جانتا ہے. وہ اللہ ہے، اس کے سوا کوئی خدا نہیں، اس کے لیے بہترین نام ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یہاں پر وحدانیت بیان ہو رہی ہے، اس کی توحید بیان ہو رہی ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات ہے جو سب کچھ کرنے والی ہے. اس نے ہی زمین و آسمان کو پیدا کیا، اور وہ تمہارے ہر بات کو سمجھتا ہے، چاہے تم زور سے بول کر کہو یا چھپا کر کہو یا وسپرنگ کرو یا دل ہی دل میں سوچ لو، ہر چیز کو اللہ رب العزت اس کا علم رکھتا ہے. اور تمہیں کچھ موسیٰ علیہ السلام کی خبر بھی پہنچی ہے، جبکہ اس نے ایک آنکھ دیکھی اور اپنے گھر والوں سے کہا کہ ذرا ٹھہرو، میں نے ایک آنکھ دیکھی ہے، شاید کہ تمہارے لیے ایک آدھ انگارہ لے آؤں، یا اس آنکھ میں مجھے راستے کے متعلق کوئی رہنمائی مل جائے. موسیٰ علیہ السلام جب مدین سے اپنے گھر مصر کی طرف لوٹ رہے تھے، تو موسیٰ علیہ السلام نے رستے میں گزرتے وقت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی آواز آئی، اور اللہ نہیں نہیں گزرتے وقت پہلی مرتبہ جو ہوا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو ایک آنکھ جیسی دکھائی دی، ٹھیک ہے، روشنی دکھائی دی. تو موسیٰ علیہ السلام جب گزر رہے تھے، تو وہ سردی کے موسم میں جا رہے تھے، تو ان کی وائف جو تھی ان کے ساتھ تھی، تو انہوں نے کہا کہ دیکھو مجھے آنکھ دکھائی دے رہی ہے، ہو سکتا ہے میں کیا کروں، انگارے لے کر آ جاؤں تاکہ ہم ہاتھ وغیرہ تاپ لیں، ہے نا، سردی ہے تو تھوڑی کم ہو جائے، یا پھر وہاں پر کوئی رہتا ہوگا تو میں اس سے پوچھ لوں گا آگے کا ایڈریس کیا ہے، آگے کا جو بھی ہے تو مجھے گائیڈنس مل جائے گی، تو میں وہاں جا کر کچھ نہ کچھ انکوائری کر کے آتا ہوں، تم یہیں پر ٹھہرو، ٹھیک ہے. تو اصل میں وہ آنکھ کیا تھی، وہاں پر اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا تھا، ٹھیک ہے. شاید کہ تمہارے لیے ایک آدھ انگارہ لاؤں، یا اس آگ میں مجھے راستے کے متعلق کوئی رہنمائی مل جائے. وہاں پہنچا تو پکار آ گیا، اے موسیٰ میں ہی تیرا رب ہوں، جوتیاں اتار دے، تو وادی مقدس طوا میں ہے. یعنی طوا کی وادی تھی وہ، ویلی آف طوا، وہاں پر موسیٰ علیہ السلام کو پکارا گیا
और अल्लाह सुबहाना तआला ने डायरेक्ट मूसा अलैहि सलाम को पुकारा और उनसे कहा कि आप अपने जूते उतार कर अंदर की तरफ दाखिल हो जाएं, मैं तुम्हारा रब हूं और मैंने तुझको चुन लिया है। सुन, जो कुछ वही किया जाता है, मैं ही अल्लाह हूँ। यानी अल्लाह सुबहानहू ताला ने कहा कि मैंने तुमको वही के लिए चुन लिया है, अपने कलाम के लिए चुन लिया है। अल्लाह सुबहानहू ताला से दुआ किया करें, अल्लाह हमें भी अपने कलाम के लिए चुन लो। अल्लाह सुबहानहू ताला ने कुछ ना कुछ हम में देखा होगा, तभी हम सबको यहाँ पर लाकर बिठा दिया। अब अल्लाह सुबहानहू ताला से दुआ करें कि या अल्लाह, जो मकसद मकसद जिंदगी है हमारा और जिसके लिए तूने हमें पैदा किया है, उसको हमसे फुलफिल करवा दे। यानी अब इस कुरान को हमें सुनने वाला बनाया, अब इस पर अमल करने वाला, लोगों तक पहुंचाने वाला और हमें दूसरे लोगों की हिदायत का जरिया बना दे। हमें भी हिदायत दे और दूसरों की हिदायत का भी जरिया बना दे। हमें भी चुन ले, जिस तरह से तूने मूसा अलैहि सलाम को चुना अपने कलाम के लिए, हमें भी खास कर ले। मैं ही अल्लाह हूँ। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत अनाई कबीर, अल्लाह सुबहान तआला फरमा रहे हैं कि मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई खुदा नहीं है, बस तू मेरी बंदगी कर और मेरी याद के लिए नमाज कायम कर। यानी मूसा अलैहि सलाम को बताया गया कि मैं खुदा हूँ और तू मेरी बंदगी कर। अल्लाह सुबहान तआला ने जब पुकारा तो क्या कहा कि मेरी याद के लिए नमाज कायम कर। तो नमाज हमने यहाँ क्या समझा हुआ है, नमाज से क्या होता है, क्या मकसद है? नमाज का मकसद अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया कि ताकि तुम अल्लाह को याद कर सको। यानी अगर तुम नमाजें छोड़ दोगे तो कहाँ से अल्लाह को याद करोगे? तो अल्लाह को याद करने के लिए नमाजें पढ़ो, ठीक है? और नमाजें उस शरीयत में भी थी, हर शरीयत में। देखें, जब हमने ईसा अलैहि सलाम के बारे में पढ़ा था कि ईसा अलैहि सलाम पालने में बोल पड़े सूरह मरियम में, तो क्या कहा उन्होंने, मैं अल्लाह का बंदा हूँ और अल्लाह ने मुझे क्या किया है, नमाज का हुक्म दिया, अपनी वालिदा के साथ उसने सुलूक का हुक्म दिया। तो नमाज उनको भी अता की गई, मूसा अलैहि सलाम को भी अता गई की गई। हाँ, सबके पढ़ने के और जो तरीके हैं वो डिफरेंट हैं, लेकिन अल्लाह सुबहान तआला ने नमाज सभी को अता की, ठीक है, सारे अंबिया को अता की। और नमाज का असल मकसद क्या है, अल्लाह को याद करने के लिए नमाज पढ़ी जाए। कयामत की घड़ी जरूर आने वाली है, मैं उसका वक्त मख्फी रखना चाहता हूँ ताकि हर मुतनफ्फिस अपनी साई के मुताबिक बदला पाए। यानी अल्लाह ने फरमाया कयामत को इसलिए हिडन रखा है, इसलिए पोशीदा रखा है ताकि क्या हो, हर इंसान अपनी अपनी कोशिश करे और कोशिश के मुताबिक उसको बदला मिले। अगर इंसान को पता चल जाए कि अभी 2 दिन में कयामत आने वाली है, तो ऑलमोस्ट सबके अमल क्या हो जाएंगे, एक से हो जाएंगे। अल्लाह ये देखना चाहता है कि गैब से, यानी जो आलम गैब है, वो जो हम देख नहीं सकते, उसके ऊपर कितना यकीन है इसका। क्या अल्लाह को बिन देखे भी सही से मानता है या बस देखने के बाद ही ईमान लाएगा? बस कोई ऐसा शख्स जो उस पर ईमान नहीं लाता और अपनी ख्वाहिश नफ्स का बंदा बन गया है, तुझको उस घड़ी की फिक्र से ना रोक दे वरना तू हलाकत में पड़ जाएगा। ख्वाहिश नफ्स का बंदा बनना मतलब उसने अपने हवा को, उसने अपनी नफ्स को, उसने अपनी डिजायर्स को क्या किया, अपना हाकिम बना लिया, अपना इलाह बना लिया, अपना माबूद बना लिया। तो अपना माबूद बनाने का क्या मतलब है कि वो अपने दिल के आगे सजदा करता है। इसका मतलब है कि वो अपने दिल की हर बात को मानता है। जिस तरह से अल्लाह का हुक्म मानना मानना उसके ऊपर हक था, उसने अपने दिल और अपने नफ्स की बात को मानना क्या कर दिया, अपने ऊपर हक समझ लिया। वो अपनी हर दिल की बात को, चाहे वो उसके हक में हो, बेहतर हो, बुरी हो, शरीयत के हक में हो, शरीयत के खिलाफ हो, वो क्या करता है, अपने दिल ही की मान कर चलता है। तो अल्लाह फरमाता है ऐसे लोग क्या हैं, ख्वाहिश नफ्स के बंदे हैं, वो उसकी गुलामी करते हैं, उन्होंने उसको खुदा बना रखा है, वरना तो हलाकत में पड़ जाएगा। और ए मूसा अलैहि सलाम, ये तेरे हाथ में क्या है, ए मूसा ये तेरे हाथ में क्या है? क्या था मूसा अलैहि सलाम के हाथ में? एक असा था, एक लकड़ी थी, एक लाठी थी। तो मूसा अलैहि सलाम से जैसे ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूछा कि ए मूसा ये तेरे हाथ में क्या है, तो मूसा अलैहि सलाम को क्या जवाब देना चाहिए था, ये मेरा असा है, ये मेरी लकड़ी है। तो मूसा अलैहि सलाम ये बात नहीं कहते मेरा असा है, वो कहते हैं कि अल्लाह ये मेरी लाठी जिससे मैं पत्ते झाड़ता हूँ, जिससे मैं बकरियों को वो करता हूँ, हाँकता हूँ, और बहुत सारे मैं इससे काम करता हूँ। तो ये क्यों कर रहे थे? ये इसलिए कर रहे थे कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सवाल किया
मूसा अलैहि सलाम की जो इश्तियाक था, अल्लाह रब्बुल इज्जत से जो मोहब्बत थी, आवाज सुन के और बढ़ गई। और जिसे मोहब्बत होती है उससे बात करने को दिल करता है, राइट। तो अल्लाह मूसा अलैहि सलाम जो है वो मतलब जो अहम भी बात नहीं है वो भी बात क्या कर रहे हैं, निकाल रहे हैं, ताकि अल्लाह रब्बुल इज्जत से जो गुफ्तगू है, जो कन्वर्सेशन है, वो क्या हो जाए, लंबी हो जाए, और अल्लाह को वो सुनते रहे और अल्लाह उनको सुनता रहे। मूसा अलैहि सलाम ने जवाब दिया, ये मेरी लाठी है, इस पर टेक लगाकर चलता हूँ। यानी तो सारे काम लाठी से वही सारे काम किए जाते हैं, लेकिन ये बताने की भी जरूरत नहीं थी, लेकिन वो बात को लंबी, मुकालमा लंबा हो जाए इसलिए ये सब कहते हैं कि ये मेरी लाठी है, इस पर टेक लगाकर चलता हूँ, इससे अपनी बकरियों के पत्ते झाड़ता हूँ, और भी बहुत सारे काम है जो इससे मैं लेता हूँ। फरमाया, फेंक दे इसको मूसा। इसने फेंक दिया और यकाया को एक सांप थी जो दौड़ रहा था। क्या हुआ? अल्लाह सुबहानहु ताला ने कहा कि फेंक दे इसे मूसा। अब इससे क्या सबक मिलता है हमें कि जब हम अल्लाह के कलाम के लिए निकल पड़े, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगर हमें चुन लिया और अपने दीन के तबलीग के, उसके दावत के काम के लिए चुन लिया, तो फिर हम दुनिया के सामानों को बाजू में रख दें, उसे फेंक दें। फेंक दें मतलब उसे अपने से दूर रखें। हाँ, बाद में अल्लाह रब्बुल इज्जत तो उसको दे देगा, आपको दुनिया आपके पीछे आएगी, लेकिन आप उसको दिल से ना लगाएं, आप उसे फेंक दें। कहा कितनी तारीफें की उन्होंने, ये करता हूँ, वो करता हूँ, वो करता हूँ, अल्लाह ने कहा फेंक दो इसको। तो क्या मतलब है कि जो दिल दुनिया में लग रहा है ना कि ये अच्छी है, वो अच्छा है, ये चीज अच्छी है, ये मेरे दिल में बस रही है, तो वो सबको फेंक दो निकाल कर, ठीक है। तो मूसा अलैहि सलाम से कहा गया कि तुम भी उसको फेंक दो। फिर वो क्या हो गया, उसने फेंक दिया और यकायक वो एक सांप थी जो दौड़ रहा था। वो जो लाठी थी वो सांप बन गई जो दौड़ रहा था। तो वो इसी तरीके का धोखा है, ये जो दुनिया है ये धोखा था ना, सांप असल नहीं था, वो क्या था, एक मिराकल था, एक मौजजा था, असल नहीं था वो। तो ये दुनिया भी जैसी दिख रही है ना, ये लाठी जैसी, लेकिन है ये सांप, ये डस लेगी हमें। तो अल्लाह सुबहानहु ताला कहते हैं फेंक दो इसको, अपने दिल से निकाल फेंको। फरमाया, पकड़ ले इसको और डर नहीं, हम उस पर वैसा ही कर देंगे, उसे फिर वैसा ही कर देंगे जैसे ये थी, और जरा अपना हाथ अपने बगल में दबा, चमकता हुआ निकलेगा। अच्छा, ये जो हुआ था ना, इसके बाद ऐसा होता है जैसे मूसा अलैहि सलाम फेंकते हैं वो सांप बनता है, तो मूसा अलैहि सलाम जो दौड़ लगाते हैं, इतनी तेजी से दौड़ लगाते हैं कि मूसा अलैहि सलाम पलट के भी नहीं देखते। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुस्कुराए होंगे यकीनन के ए मूसा पलट के तो देखो, जितना इतनी तारीफ की थी तुमने अपने असा की, और ऐसी दौड़ लगाए हो कि मतलब भागना शुरू कर देते हैं, अरे ये तो सांप बन गया। अब ये इससे ये भी बात जाहिर होती है कि डर जो है फितरी चीज है, ठीक है। ये हरगिज भी मतलब नहीं है कि अगर हम एक मोमिन है, एक मुसलमान है, तो हम डरेंगे नहीं। डर एक फितरी चीज है, लेकिन डर कैसा होना चाहिए, उसके बाद अमल होना चाहिए, ठीक है, खौफ के बाद अमल, तो वो तकवा हो जाता है। हम उसे फिर वैसा ही कर देंगे जैसा ये थी, और जरा फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा था कि उठा लो इसको, तो अगर अमल नहीं होता तो वो उठाते क्या मूसा अलैहि सलाम? मूसा अलैहि सलाम ने फिर उठाया तो फिर से वो क्या बन गई थी, लाठी बन गई थी। अब दूसरा एक मुजजा ये हो गया कि लकड़ी जो है वो लाठी जो है वो क्या बन जाती थी, सांप बन जाती थी। और दूसरा मुजजा क्या है, और जरा अपना हाथ अपने बगल में दबा, चमकता हुआ निकलेगा बगैर किसी तकलीफ के, ये दूसरी निशानी है। तो क्या किया, जैसे हम किसी को हग करते हैं ना, गले मिलते हैं, वैसे ही मूसा अलैहि सलाम को कहा गया अपने हाथों को अपने बगल में डाल लो। अब इससे स्कॉलर्स ये भी कहते हैं कि अपने आप को भी हग करना चाहिए अपने आप को, उससे क्या होता है, डर खत्म हो जाता है ना। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहानहु ताला ने कहा कि अपने बगल में अपने हाथों को डाल लो। तो मूसा अलैहि सलाम जब हाथ डालते अपने बगल में, तो क्या होता, वो हाथ चमकता हुआ निकलता था। ये मूसा अलैहि सलाम को दूसरी निशानी दी गई ताकि वो जाके दावत का काम करें, इसलिए कि हम तुझे अपनी बड़ी निशानियां दिखाने वाले हैं, अब तू फिरौन के पास जा। वो सरकश हो गया है। मूसा अलैहि सलाम ने अर्ज किया, परवरदिगार मेरा सीना खोल दे। यहाँ से मार्क करें आयत नंबर 25 से लेकर 28 तक दुआ है जो हम डेली पढ़ते हैं, रब्बि शराह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उकदतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली।
ये दुआ है, ये सब आप लोग याद करें। जब कोई मामला ना समझ आ रहा हो, जब आसानी अल्लाह रब्बुल इज्जत से तलबगार हो, जब आप किसी से कुछ कहना चाहते हो और आप कह नहीं पा रहे हो, तब अल्लाह सुबहान व तआला से ये दुआ किया करें, ताकि अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी जबान के अंदर जो, या आपके दिल में जो झिझक है उसको खत्म कर दे और आपके मामले को आसान कर दे। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, यानी दुआ की, परवरदिगार मेरा सीना खोल दे, यानी मेरे मेरे सीने को दीन के लिए कुशादगी अता फरमा दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान फरमा दे। अब ये क्या करने जा रहे हैं, दावत का काम करने जा रहे हैं, तो दुआ करे अल्लाह कि मैं जब काम के लिए जाऊं तो मेरे लिए आसान कर दे। स्कॉलर्स इससे क्या नतीजा निकालते हैं कि जब आप दावत का काम करें, अल्लाह के दीन की तरफ किसी को बुलाएं, तो पहले दुआ जरूर करें, क्योंकि इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है कि हम लोगों तक खैर पहुंचा दे जब तक कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ही ना चाहे। ठीक है, तो और यूं भी कहा जाता है कि 90% दुआ करना है और 10% दावत का काम करना है। इतनी कसरत से दुआ करना है कि वो जो खैर है वो मुझे भी अता हो और वो खैर है वो सामने तक भी पहुंच जाए, वो दावत जो है वो हक की पहुंचे, उसके अंदर कोई बातिल और शर्म मिक्स ना हो जाए। ठीक है, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी जबान की गिरह को सुलझा दे। यानी या अल्लाह, मूसा अलैहि सलाम की जबान में थोड़ी स्टैमरिंग थी, ठीक है, तो मूसा अलैहि सलाम दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह मेरी जबान की गिरह को खोल दे। और हम भी दुआ कर सकते हैं कि या रब, जब हम खैर किसी को पहुंचा रहे हैं तो अल्लाह हमारी जबान की गिरह को, उसकी गांठ को, उसकी जो नॉट लगी हुई है उसको खोल दे, ताकि सही बात, सब अच्छी बात निकले। कैसी बात निकले, ताकि लोग मेरी बात समझ सकें, ऐसी बात निकले कि जो लोगों के दिलों तक रसाई रखती हो, जो लोगों को कायल करने की ताकत रखती हो। हर वो खैर की बात जो हमारी जबान से निकले वो दूसरों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करे और वो उनके अंदर भी अमल का मादा पैदा कर सकती हो, ताकि लोग मेरी बात को समझें। ठीक है, ये याद कीजिए सब लोग इस दुआ को और मार्क कर लीजिए, सूरह ताहा की आयत नंबर 25 से लेकर 28। और मेरे लिए मेरे अपने कुंबे से एक वजीर मुकर्रर कर दे। और क्या दुआ की, या अल्लाह मेरे लिए एक हेल्पर चाहिए, एक वजीर चाहिए। वजीर किसको कहा जाता है, जो दुनियावी बोझ को बांट ले, उसको कहा जाता है वजीर। ठीक है, तो मुझे एक हेल्पर दे दे जो मेरी हेल्प करे, और वो कौन होना चाहिए, हारून जो मेरा भाई है, हारून को, मेरे भाई को मेरा वजीर बना दे, मेरा हेल्पर बना दे। दावत का काम मैं अकेले नहीं कर सकता, तो तू हारून अलैहि सलाम को मेरी हेल्प के लिए अपॉइंट कर दे। उसके जरिए से मेरा हाथ मजबूत कर दे, यानी हाथ मजबूत कर देना मतलब मुझे वो हेल्पिंग हैंड दे दे, मुझे वो मेरे लिए आसानी का सबब बन जाए। अब यहाँ पर एक बात देखें, अल्लाह सुबहानहु तआला ने मूसा अलैहि सलाम की, हारून अलैहि सलाम कोई नबी तो नहीं थे ना, मूसा अलैहि सलाम ने दुआ की तो नबुवत मिल गई, तो सोचिए नबुवत दुआ से मिल गई, तो दुआ कितनी अहम चीज है। तो दुआ को कभी भी अंडर एस्टिमेट नहीं करें, दुआ को कभी भी कमतर नहीं समझें, दुआएं कबूल होती हैं, इस यकीन से दुआ किया करें। ठीक है, देखिए मूसा अलैहि सलाम दुआ कर रहे, तो अल्लाह सुबहानहु तआला ने नबुवत हारून अलैहि सलाम को दे दी, उनके भाई को नबी बना दिया, तो कितनी जबरदस्त बात है ना ये, दुआओं से नबुवतें भी मिल रही हैं। तो क्या विलायतें नहीं मिल सकती हैं हमारी नस्लों को, अल्लाह सुबहान तआला, अल्लाह अपना वली बना सकता है, अपना दोस्त बना सकता है, अपना खलील बना सकता है। ठीक है, तो अल्लाह से हबीब बना सकता है अगर हम दुआ करें, तो अपने लिए भी दुआ करें कि अल्लाह हमें अपने महबूबों में शामिल कर ले, सालिहीन सिद्दीकीन में शामिल कर ले, और हमारी नस्लों को भी अल्लाह पाक साफ सुथरा कर दे, उनको हर ऐब से, दुनियावी भी और दीन के ऐप से भी पाक कर दे, दुनियावी ऐप से भी, और दीन को उनके दिलों में रचा बसा दे, कि हमारे हमें भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत पर चलने की तौफीक अता फरमा दे। हारून अलैहिस्सलाम जो कि मेरे भाई हैं, उसके जरिए से मेरा हाथ मजबूत कर दे और उसको मेरे काम में शरीक कर दे, ताकि हम खूब तेरी पाकी बयान करें। यानी देखे ये भी, और इससे नतीजा निकलता है कि जब आप दीन की तरफ बढ़ने लगें तो अपने घर वालों के लिए भी खैर ख्वाही सोचना शुरू कर दें, उनको भी खैर के काम की तरफ, दावत के काम की तरफ अच्छी तरह से दुआओं के जरिए से अल्लाह सुबहान ताला से दुआ करें,
और अल्लाह से दुआ कर करके। देखिए हम में से कोई भी ऐसा नहीं जो अपने वालिदैन की तरबियत कर सकता हो या अपने शौहरों की तरबियत कर सकते हो। अगर अल्लाह सुब्हान तआला सबके वालिदैन को नेक अपनी रहमतों के साए में रखे, सबके शौहरों को अल्लाह सुब्हान तआला नेक रखे, लेकिन अगर कोई कमी है, कोई कोताही है जो दीन की तरफ से है, जो हम जानते हैं, जो हम फॉलो करते हैं, और वो नहीं कर रहे हैं, तो हाँ आप क्या तरबियत कर सकते हैं उनकी? नहीं कर सकते आप। तो क्या कर सकते हैं? हमारे पास हथियार क्या है? दुआ है। तो दुआ के जरिए से भी आप क्या कर सकते हैं? अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन की तरफ उनको पुख्ता कर सकते हैं। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने मूसा अलैहि सलाम की दुआ से हारून अलैहि सलाम को नबुवत दी, तो क्या अल्लाह सुबहान व तआला हमारी दुआ से हमारे घर वालों को, हमारी औलाद को हिदायत नहीं दे सकता? यकीनन दे सकता है, ठीक है? ताकि हम खूब तेरी पाकी बयान करें, तो अपने साथ अपने घर वालों की फिक्र करना भी ये क्या है? नबियों की सुन्नत है, दीन के मामले में, नॉट जस्ट दुनिया, दीन के मामले में। और खूब तेरा चर्चा करें, तू हमेशा हमारे हाल पर निगरान रहा है। फरमाया, अल्लाह ने फरमाया, दिया गया जो तूने मांगा ए मूसा, हमने फिर एक मर्तबा तुझ पर एहसान किया। याद कर वो वक्त जब के हमने तेरी माँ को इशारा किया, ऐसा इशारा जो वही के जरिए से ही किया जाता है। यानी क्या हुआ था, मूसा जब फिरौन को कहा गया, या तो उससे कहा गया था, किसी शख्स ने कहा था, किसी नजूमे ने कहा था, या फिरौन ने कोई ख्वाब देखा था कि उसकी सल्तनत जो है कोई बच्चा पलट देगा, कोई लड़का पलट देगा, तो उसने क्या किया कि अब लड़के जितने भी पैदा होंगे उनको क्या किया जाए, कत्ल करवाया जाए। तो जब कत्ल करवाने लगे तो कई सालों तक कत्ल हुआ, तो सारी ही नस्लें खत्म हो जाती लड़कों की, तो इनकी गुलामियां कौन करता? तो किसी ने सजेशन दिया, 1 साल कत्ल करो और 1 साल लड़कों को कत्ल करो और 1 साल लड़कों को छोड़ दो। लड़कियों को नहीं करते थे कत्ल, क्योंकि लड़का ही पलटने वाला था ना तब। तो फिर बहुत सालों तक इन लोगों ने लगातार सारे घर घर ढूंढ ढूंढ के लड़कों को कत्ल करते थे जहां बच्चा पैदा होता था। और जब बहुत ज्यादा कत्ल हो गए तो फिर किसी ने सजेशन दिया, 1 साल कत्ल करो और 1 साल छोड़ दो। तो जिस साल कत्ल हो रहे थे उस साल मूसा अलैहि सलाम पैदा हुए, और जिस साल कत्ल नहीं हो रहे थे उस साल हारून अलैहि सलाम पैदा हुए थे, और दोनों में 3 साल का अरसा है। हारून अलैहि सलाम बड़े हैं, मूसा अलैहि सलाम छोटे हैं। इशारा जो वही के जरिए से किया था, उनकी माँ को इल्हाम किया गया, अल्लाह सुबहान व तआला ने उनके दिल में कोई बात इल्का कर दी कि उस बच्चे को संदूक में रख दे। किसको? जो पैदा हुआ है। और कौन से साल पैदा हुआ है? जिस साल कत्ल किया जा रहा है। मूसा अलैहि सलाम पैदा हो गए उनकी माँ को, अब अल्लाह ने कहा कि अब उनको क्या करो, संदूक में रख दो, और संदूक को दरिया में छोड़ दे, दरिया इस साहिल पर फेंक देगा, और उसे साहिल पर फेंक देगा। दरिया जो है उसको क्या कर देगा, कॉर्नर पे लगा देगा, साहिल पर ले आएगा, और सी शोर पे वो आ जाएंगे, और उसे मेरा दुश्मन और उस बच्चे का दुश्मन उठा लेगा। कौन उठा लेगा? फिरौन उठा लेगा। यानी मूसा अलैहिस्सलाम जहाँ रहते थे, जहाँ उनका घर था, और फिरौन का जहाँ घर था, वो दरियाओं के दोनों किनारों पर था, ठीक है? एक किनारे पे से उन्होंने कहा, अल्लाह ने कहा कि उस मूसा अलैहि सलाम को दरिया में डाल दे, संदूक में डाल के, ये बह बह के फिरौन के घर तक पहुंच जाएगी नदी, और फिरौन उसको उठा के पाल लेगा। और उसे मेरा दुश्मन, यानी फिरौन और बच्चे का दुश्मन, या वो फिरौन जो है मेरा और मेरे बच्चे का दुश्मन उठा लेगा। मेरा दुश्मन यानी अल्लाह का दुश्मन, और बच्चे का दुश्मन यानी के मूसा अलैहि सलाम का दुश्मन फिरौन उसे उठा लेगा। मैंने अपनी तरफ से तुझ पर सब मैंने अपनी तरफ से तुझ पर मोहब्बत तारी कर दी, और ऐसा इंतजाम किया कि तू मेरी निगरानी में पाला जाए। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत, मोहब्बत कहा जाता है एक तरफा लव को, और हुब कहा जाता है दोनों साइडेड, टू साइडेड लव को कहा जाता है हुब, और मोहब्बत कहा जाता है एक तरफा मोहब्बत को, ठीक है? तो ये कुरान में दोनों ही अल्फाज आए हैं, हुब और मोहब्बत। मोहब्बत मतलब एक तरफा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मूसा अलैहि सलाम की तरफ वो खूबसूरती और वो नूर डाल दिया कि जो उनको उनकी तरफ देख रहा है उनको मोहब्बत हो जाती, जो उनकी तरफ देखता मूसा अलैहि सलाम की तरफ उनको मोहब्बत हो जाती। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इल्का कर दी थी उनके चेहरे पर। याद कर जबकि तेरी बहन, क्योंकि
कहाँ पहुंचाना था, फिरौन के दरबार में पहुंचाना था, और फिरौन कितना गुस्से वाला था, अगर वो क्या करता, उठा के फेंक भी सकता था, बच्चा है वो भी लड़का है, अगर यही मेरी सल्तनत पर देगा, पकड़ लेगा तो पलट देगा तो क्या मेरा बनेगा। तो उसके जहन में भी अल्लाह ने ये बात नहीं आने दी, वो तो और क्या हो गया, उनके चेहरे पर अल्लाह ने क्या नूर डाला कि वो जो है जो देख रहा था उनको, उससे मोहब्बत हो जाती थी उनको। तो फिरौन ने इसीलिए उनको लेकर पाल लिया, क्योंकि उनकी बीवी ने कहा, याद कर जबकि तेरी बहन चल रही थी, फिर जाकर कहती है मैं तुम्हें इसका पता बता दूं जो इस बच्चे की परवरिश अच्छी तरह करे। अब क्या हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम पहुंच तो गए फिरौन के दरबार में, अब जितनी दाई थी जो दूध पिला सकती थी उनको सबको बुलाया गया कि ये बच्चा है, हम इसको पाल रहे हैं, इसको दूध पिलाओ। दूध किसी का वो मुंह में लेने को तैयार नहीं, तो जो उनकी बहन थी हजरत मूसा अलैहि सलाम की, वो चुपके चुपके से सारा माजरा देख रही थी कि कैसे वो बहकर आई और किस तरह से ये सब मामला हुआ, कहाँ उनको बिठाया गया, मूसा अलैहि सलाम को रखा गया, तो वो सब देख रही थी। तो वो क्या कहती, वो देख रही है कि इनको तो दूध पिलाया जा रहा है, वो दूध ही नहीं पी रहे, दूध पिला रहे हैं, बुला रहे हैं, हर कोई ट्राई कर रहा है लेकिन वो दूध ही नहीं पी रहे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बाकी औरतों का दूध उन पर हराम कर दिया। तो वो क्या कहती हैं, उनकी बहन आ जाती है अचानक से कि भाई ये बच्चा जो है इसको दूध पिलाने का काम अगर आप कहें तो मैं एक औरत का पता बताती हूँ जिस जिसको जो है बच्चे बहुत आसानी से, लोग सारे बच्चे उनसे दूध पी लेते हैं, तो आप उसी औरत के पास इनकी परवरिश करने के लिए दे दो। तो इस तरह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तदबीर और प्लानिंग के साथ मूसा अलैहि सलाम की जान बचाई और उनको उन्हीं के घर में पलवाया, यानी मूसा अलैहि सलाम की माँ से ही उनका दूध पिलवाया। क्या उसका पता बता दो, याद कर जबकि तेरी बहन चल रही थी, फिर जाकर कहती है मैं तुम्हें इसका पता पता दूं जो इस बच्चे की परवरिश अच्छी तरह करे। इस तरह हमने तुझे फिर तेरी माँ के पास पहुंचा दिया ताकि उसकी आंख आंख ठंडी रहे और वो रंजीदा ना हो, और ये भी याद कर कि तूने एक शख्स को कत्ल कर दिया था। मूसा अलैहि सलाम दो लोगों का मामला सुलझा रहे थे, दो, एक किप्ती और एक फिरौनी, एक इनकी, एक मूसा अलैहि सलाम की कौम का था बनी इसराइल में से, और एक फिरौन की कौम का था, दोनों में आपस में झगड़ा हो रहा था। तो मूसा अलैहि सलाम की कौम वाले की, वो अपने कौम वाले की मदद करने के लिए घर, अगले दिन देखा फिर से वही लड़ रहा है किसी और से, तो वो लड़ाकू ही था, वो जो शख्स था मूसा अलैहि सलाम की कौम का, वो दूसरे से लड़ता ही रहता था। तो एक दिन गुजरा, दूसरे दिन अब इन्होंने क्या किया, मूसा अलैहि सलाम ने उसको समझाने की कोशिश की कि तू जो है हर रोज लड़ता है तो ये गलत है। तो मूसा अलैहि सलाम, एक पहले दिन जो ऐसा हुआ था कि मूसा अलैहि सलाम ने जब उसको समझाया तो दोनों का मामला सुलझ गया, लेकिन मूसा अलैहि सलाम ने दोनों का झगड़ा सुलझाने के लिए जो किप्ती था, ये जो फिरौन के फिरौनी था, उसको इतनी जोर से हाथ मारा, मारा तो थोड़े ही हल्के से ही, लेकिन ऐसी परफेक्ट जगह गर्दन में हाथ लगा कि वो मर गया। ठीक है, पहले दिन जब वो झगड़ा हो रहा था तो वो मर जाता है, दूसरा आदमी फिरौन के साइड वाला आदमी, फिरौन के कबीले का आदमी मर जाता है, और ये मूसा अलैहि सलाम के कबीले वाला जिंदा रह जाता है। फिर ये जो जिंदा रह जाता है वो क्या करता है, अगले दिन फिर लड़ाई शुरू कर देता है। अब अगले दिन लड़ाई शुरू करता है तो मूसा अलैहि सलाम कहते हैं कि, मतलब हाथ ऐसे दिखा के कहने लगते हैं कि तू ही झगड़ालू है, तू ही मतलब फसाद फैलाता है। इतना कहना था कि वो बोल उठता है कि ए मूसा, क्या तुम मुझे भी मारने के लिए आए हो, जिस तरह से तुमने कल किप्ती को मारा था, फिरौन के एक आदमी को मारा था। तो बस फिर क्या था, फिर ये हुआ कि लोगों को पता चल गया कि मूसा अलैहि सलाम ने किप्ती को मारा है। किसको मारा है, फिरौन के दरबार के एक शख्स को, फिरौनियों में से एक शख्स को मारा है। तो जब ये पता चल गया तो मूसा अलैहि सलाम के खिलाफ ऑर्डर पास हो गया उनको, उनके कत्ल का। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि तुम क्या हो, मदियन चले जाओ। तो इस तरह से मूसा अलैहि सलाम मदियन पहुंचे थे। ठीक है, वहां पर फिर उनकी शादी वगैरह हुई, लेकिन उनको मदियन जाने का हुक्म दे दिया गया था। और ये भी याद करो, तूने एक शख्स को कत्ल कर दिया था, हमने तुझे इस फंदे से निकाला और तुझे मुख्तलिफ आजमाइशों से गुजारा,
और तू मदियन के लोगों में कई साल ठहरा रहा। मदियन वहां चले गए ताकि वो जो कत्ल करने डर गए थे ना मूसा अलैहि सलाम, तो वो चले गए थे मदियन अल्लाह के हुक्म से। फिर अब ठीक अपने वक्त पर तू आ गया है ए मूसा, यानी मदियन से हमने तुम्हें निकाला, अब फिर तुम फिर मिस्र की तरफ आ गए। और मिस्र के मदियन से मिस्र आने के दरमियान ही अल्लाह ने क्या किया, कलाम कर दिया और दो निशानियां अता कर दी ताकि वो फिरौन को जाकर दिखाएं बताएं। ठहरा रहा फिर मदियन के लोगों में कई साल ठहरा रहा। फिर अब ठीक अपने वक्त पर तू आ गया ए मूसा, मैंने तुझको अपने काम का बना लिया, यानी कि ए मूसा अल्लाह ने चुन लिया तुझे अपना काम का बना लिया है। जा तू और तेरा भाई मेरी निशानियों के साथ, और देखो तुम मेरी याद में तकसीर ना करना, यानी अल्लाह का जिक्र कसरत से करते रहना, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर, अल्लाह की तस्बीहात बयान करते रहना, उसकी हमद बयान करते रहना, तकबीर बयान करते रहना। जाओ यानी जब कोई बड़ा काम करने के लिए निकले तो कसरत से अपनी जबान को क्या करे, जिक्रुल्लाह से तर कर ले। जाओ तुम दोनों फिरौन के पास कि वो सरकश हो गया है, इससे नरमी के साथ बात करना, शायद कि वो नसीहत कबूल करे। तो अल्लाह सुबहान तआला ने यहाँ पर तबलीग का तरीका बता दिया कि भाई फिरौन से भी अगर बात करनी है तब भी तुम्हें क्या करना पड़ेगा, नरमी से बात करनी पड़ेगी। ठीक है, इससे नरमी के साथ बात करना, फिरौन से नरमी के साथ बात करना, शायद कि वो नसीहत कबूल करे या डर जाए। यानी अल्लाह ने फरमाया कि नसीहत करने का, यानी नसीहत करने का तरीका क्या है कि सामने अगर सख्त से सख्त शख्स भी मौजूद हो तब भी नसीहत किस तरह की जाएगी, हिकमत के साथ। याद करो जबकि ठीक है, तो अल्लाह सुबहाना ताला ने कहा जा तू और तेरा भाई मेरी निशानियों के साथ, और देखो तुम मेरी याद में तकसीर मत करना, यानी इतना बड़ा काम करने के लिए जा रहे हो तो अल्लाह की याद में अल्लाह के रिमेम्बरेंस में तस्बीहात में कमी ना होने पाए। हमने भी अल्लाह सुबहान तआला का जिक्र से अपनी जबानों को क्या करना चाहिए, तर रखना चाहिए। जाओ तुम दोनों फिरौन के पास कि वो सरकश हो गया है, इससे नरमी के साथ बात करना, चाहे कि वो नसीहत कबूल करे या डर जाए। दोनों ने अर्ज किया परवरदिगार हमेशा अंदेशा है कि वो हम पर ज्यादती करेगा, हमें अंदेशा है कि वो हमें हम पर ज्यादती करेगा, फिरौन हम पर ज्यादती करेगा या पिल पड़ेगा, या तो हमसे लड़ना शुरू कर देगा या हमारे ऊपर ज्यादती करेगा। फरमाया डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ, सब कुछ सुन रहा हूँ और सब कुछ देख रहा हूँ। जाओ इसके पास और कहो कि हम तेरे रब के फरिश्तादे हैं, यानी हम मैसेज लेकर आए हैं, बनी इसराइल को हमारे साथ जाने के लिए छोड़ दे। तो क्या मुतालिबा था, एक तो उसको दीन हक की दावत देनी थी, दूसरा बनी इसराइल को आजाद कराना था जिनको फिरौन ने गुलाम बना रखा था। तो दो पर्पस थे जिसकी वजह से मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा गया फिरौन के पास, इसराइल को बनी इसराइल को हमारे साथ जाने के लिए छोड़ दे। और ये फिरौन से कह रहे हैं मूसा अलैहिस्सलाम कि तू हाँ इनको छोड़ दे और इनको तकलीफ ना दे, हम तेरे पास तेरे रब की निशानी लेकर आए हैं, और सलामती है उसके लिए जो राहे रास्त की पैरवी करे, यानी जो सीधी रास्ते की पैरवी करेगा तो तू भी सलामती के दर पर आ जाएगा, और सलामती है उसके लिए जो राहे रास्त की पैरवी करे, हमको वही से बताया गया है कि आजाब है उसके लिए जो झुठलाए और जो मुंह मोड़े, जो दुनिया में झुठलाता है मुंह मोड़ता, अल्लाह फरमाता है ऐसे लोगों के लिए आजाब है।
अजाब है उसके लिए जो झुटलाए और मुंह मोड़े। फिरौन ने कहा, अच्छा तो फिर तुम दोनों का रब कौन है ए मूसा? मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हमारा रब वो है जिसने हर चीज को उसकी साख्त बख्शी, यानी उसके हिसाब से ही उसको बनाया, उसको मोल्डेड बनाया हर चीज को, जिसने हर चीज को इसकी एक साख्त बख्शी, फिर उसको रास्ता बताया। फिरौन बोला और पहले जो नस्लें गुजर चुकी हैं उनकी फिर क्या हालत थी? मूसा अलैहि सलाम ने कहा, इसका इल्म मेरे रब के पास एक नोश्ते में महफूज है, मेरा रब ना चूकता है ना भूलता है। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहाना ताला ने लोहे महफूज के बारे में भी मेंशन किया है कि जो पहले नस्लें गुजर चुकी हैं, अल्लाह सुबहाना ताला ने उसके ताल्लुक से भी इसमें बयान किया है। बार बार देखे डराने वाली चीजें आ रही हैं, ताकि इंसान क्या हो जाए, अल्लाह के जहन्नम से, अल्लाह के अजाब से डरे। मूसा अलैहि सलाम ने कहा, इसका इल्म मेरे रब के पास एक नौशते में, यानी लोहे महफूज में महफूज है, मेरा रब ना चूकता है ना भूलता है। मतलब कोई चीज ऐसी नहीं है जो बड़ी बड़ी हो भी गई है, बड़ी हो या छोटी, अल्लाह ना चूकेगा ना भूलेगा। वही जिसने तुम्हारे लिए जमीन का फर्श बिछाया और उसमें तुम्हारे चलने को रास्ता बनाया और ऊपर से पानी बरसाया, फिर उसके जरिए से मुख्तलिफ अकसाम के पैदावार निकाली। इस सब की सब आफाकी निशानियां हैं, अल्लाह की निशानियों में से निशानियां हैं। तो पानी बरसाया, फल निकाला, खाओ और अपने जानवरों को भी खिलाओ, यानी खूब ये जो है अल्लाह का दिया हुआ रिस्क, खूब खाओ पियो, खुद भी खाओ और अपने जानवरों को भी खिलाओ। यकीनन इसमें बहुत सी निशानियां हैं अक्ल रखने वालों के लिए। इसी जमीन से हमने तुमको पैदा किया है, इसी में हम तुम्हें वापस से ले जाएंगे और इसी से तुमको दोबारा निकालेंगे, यानी यही मिट्टी है जिससे तुम पैदा हुए, इसी में मिल जाओगे और फिर इसी के जरिए से अल्लाह के सामने दोबारा उठाए जाओगे। हमने फिरौन को अपनी सब सभी निशानियां दिखा दी, मगर वो छुटलाए चला गया और ना माना, यानी उसको नहीं मानना था तो हर निशानी को क्या बना दिया उसने, एक जादू कहकर उड़ा दिया मजाक में। कहने लगा, ए मूसा, क्या तू हमारे पास इसलिए आया है कि अपने जादू के जोर से हमको हमारे मुल्क से निकाल बाहर करे? अच्छा, हम भी तेरे मुकाबले में वैसा ही जिला वतन? अपने जादू के जोर से हमको हमारे मुल्क से निकाल बाहर करे? अच्छा, हम भी तेरे मुकाबले में वैसा ही जादू लाते हैं, तय कर ले कब और कहाँ मुकाबला करना है। और फिरौन ने कहा, ये तो जादू है, तो जादू तो कोई भी जादूगर कर सकता है, तो हम जादूगरों को लाकर ही दिखाएंगे। मुकाबले में वैसा ही जादू लाते हैं, तय करके कब और कहाँ मुकाबला करना है। ना हम इस करारदाद से फिरेंगे, ना तो तू फिरियो। खुले खुले मैदान में सामने आ जा। मूसा अलैहि सलाम को खुले मैदान में सामने बुला लिया गया, सारे लोगों को, सारे जादूगरों को जमा कर दिया गया। मूसा अलैहि सलाम ने कहा, जश्न का दिन तय हुआ और दिन चढ़े, लोग जमा हों। फिरौन ने पलट कर अपने रब फिरौन ने पलट कर अपने सारे हथकंडे जमा किए, यानी सारे जादूगरों को जमा किया और मुकाबले में आ गया। मूसा अलैहि सलाम ने ऐन मौके पर गिरोह मुकाबिल को मुखालिफ करके कहा, मुसीबत के मारो ना झूठी तुम्हें ना झूठी तोहमते बांधो अल्लाह पर, वरना वो एक सख्त अजाब से तुम्हारा सत्यानाश कर देगा। झूठ जिसने भी गढ़ा वो नामुराद हुआ। मूसा अलैहि सलाम ने उन जादूगरों से कहा कि देखो बाज आ जाओ, ये अल्लाह पर झूठ गढ़ना है, झूठ, ये जो जादू वगैरह है ये सब फजूल चीजें हैं, इसको छोड़ दो।
यानी ट्राई कर रहे हैं इससे पहले कि कुछ ना कुछ हो जाए बगैर मोजजा दिखाए ही। ये सुनकर उनके दरमियान इख्तलाफ फिर राय हो गया और वो चुपके चुपके बाहम मशवरा करने लगे। आखिरकार कुछ लोगों ने कहा कि ये दोनों तो महज जादूगर हैं। तो फिरौन का जो मामला था उसने उन लोगों ने क्या कर दिया, सब करवा दिए ये कहकर कि तुम ये सब उतारो ये ले लो। आखिरकार कुछ लोगों ने कहा ये दोनों तो महज जादूगर हैं, इनका मकसद ये है कि अपने जादू के जोर से तुमको तुम्हारी जमीन से बेदखल कर दें और तुम्हारे मिसाली तरीके जिंदगी का खात्मा कर दें। क्या मतलब है कि इन लोगों को हुक्म दिया गया कि तुम जो हो जाके मोजजा दिखाना। तो फिरौन ने जब मोजजा देख लिया तो कहता है और फिर कह दिया कि तुम बनी इसराइल को छोड़ दो। तो इन लोगों ने क्या कहा कि भाई हमारा इतना जबरदस्त मुआशरा है, हमारे इतने जबरदस्त कवानीन है, हम कैसे अपने अपने उसको छोड़ सकते हैं, ना हम अपने दीन को छोड़ेंगे ना बनी इसराइल को छोड़ेंगे। इनका मकसद अपने जादू से के जोर से तुम्हारी जमीन से तुम्हें बेदखल कर दे, मतलब उन लोगों को कहा देखो तुमको बेदखल करवाने के लिए वो यहाँ पर आए हैं, तुम्हारी जमीन से तुमको बेदखल करना चाहते हैं और तुम्हारे मिसाली तरीके जिंदगी का खात्मा करना चाहते हैं। तुम्हारा इतना बेहतरीन लाइफ स्टाइल है उसको ये चाहते हैं कि तुम चेंज कर दो, जो कि हम नहीं करेंगे। अपनी सारी तदबीरें आज इकट्ठी कर लो और एका करके मैदान में आओ। बस ये समझ लो कि आज जो गालिब रहा वही जीत गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ये सब मैदान में उतर आओ और फिर क्या करेंगे, हम मुकाबला कर लेंगे, जो जीत जाएगा बस वही क्या हो जाएगा, आज फतेह पा लेगा। मैदान में आओ, ये समझ लो कि आज जो गालिब रहा वही जीत जाएगा। जादूगर बोले मूसा अलैहिस्सलाम तुम फेंकते हो या हम फेंके, यानी पहले तुम अपने असर डालते हो या हम अपने असर डालें। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं पहले तुम ही डालो बाद में मैं डालूंगा। तुम फेंकते हो या हम फेंके, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं तुम ही फेंको। यकायक उनकी रस्सियां और उनकी लाठियां उनके जादू के जोर से मूसा अलैहिस्सलाम को दौड़ती हुई महसूस होने लगी। यकायक इनकी रस्सियां और उनकी लाठियां उनके जादू के जोर से मूसा अलैहिस्सलाम को दौड़ती हुई महसूस होने लगी और मूसा अलैहिस्सलाम अपने दिल में डर गए। देखिए फिर से मूसा अलैहिस्सलाम जो थे डर गए, ये फितरी चीज है, नेचुरल टेंडेंसी है इंसान को डर लगना। मूसा अलैहिस्सलाम जो थे डर गए, डर के क्या मैदान छोड़कर चले गए, नहीं फिर भी अपने अमल को जारी रखा। तो यहाँ पर बताया गया कि जब डर जाओ तो फिर अल्लाह के और करीब आने के लिए अमल करो। और मूसा अलैहिस्सलाम अपने दिल में डर गए, हमने कहा मत डरो तुम ही गालिब रहोगे, फेंक जो कुछ तेरे हाथ में है। अभी इनकी सारी बनावटी चीजों को निगले जाता है, ये जो कुछ बना कर लाए हैं ये तो जादूगर का फरेब है और जादूगर कभी कामयाब नहीं हो सकता, ख्वाह किसी भी शान से वो आए। अल्लाह ने कह दिया ये अल्लाह सुबहान तआला ने यहाँ पे बात को वाज़ह कर दिया कि मूसा अलैहि सलाम ने जब अपना असा फेंका तो उनके असा ने सबकी लाठियों को, सबके जो रस्सियां थी उनको, जो सांप बनाए थे सबको खा गया, खत्म कर दिया। तो जादूगरों को समझ में आ गया कि मूसा अलैहि सलाम कोई जादूगर नहीं है बल्कि असल हक बता रहे हैं, इसीलिए वो ईमान लेकर आ गए। और जादूगर कभी कामयाब नहीं होता, कभी फला नहीं पाता। आखिर को यही हुआ कि सारे जादूगर सज्दे में गिरा दिए गए, गिरा दिए गए मतलब अपने दिल की वजह से सज्दे में गिरा दिए गए। और पुकार उठे मान लिया हमने हारून और मूसा के रब को। अब ये सारे जो जादूगर थे सबके सब ईमान लेकर आ गए हारून और मूसा अलैहिस्सलाम के रब के ऊपर।
फिरौन ने कहा, तुम ईमान ले आए कबल इसके कि मैं तुम्हें इसकी इजाजत देता, तुमने कैसे अपने हाथ पैर कटवा लिए जबकि मैंने इस चीज की इजाजत ही नहीं दिया था। तुम ईमान ले आए कबल इसके कि मैं तुम्हें इसकी इजाजत देता, मालूम हो गया कि ये तुम्हारा गुरु है, गुरु है, मालूम हो गया कि ये तुम्हारा गुरु है जिसने तुम्हें जादूगरी सिखाई थी। अच्छा, अब मैं तुम्हारे हाथों पांव मुखालिफ सिमटों से कटवाता हूँ और खजूर के तख्तों पर तुमको सूली देता हूँ। अब यूं हुआ कि मूसा अलैहि सलाम ने जब अपने जादूगर मूसा अलैहि सलाम ने उन जादूगरों को अपना असा दिखाया तो वो सारे नकली असा को निगल गया। और जब वो जादूगर देख रहे थे सब कुछ, तो वो क्या हो गए, इनाम याफ्ता हो गए, उन्होंने इनाम हासिल कर लिया। अल्लाह सुबहाना तआला ने उनको हिदायत दे दी और इतनी जबरदस्त हिदायत दी कि जैसे ही अल्लाह ने हिदायत दी वैसे ही वो शहीद भी हो गए बगैर किसी अमल के। हाँ, जादूगरों ने जवाब दिया, कसम है उस जात की कि जिसने हमें पैदा किया है, ये हरगिज नहीं हो सकता कि हम रोशन निशानियां सामने आ जाने के बाद हरगिज नहीं हो सकता कि हम रोशन निशानियां सामने आ जाने के बाद भी सदाकत तुझे तरजीह दे। जो कुछ करना चाहे कर ले, तू जो जो ज्यादा से ज्यादा बस इसी दुनिया की जिंदगी का फैसला कर सकता है। मूसा जो जादूगर ईमान लेकर आए, उनकी पुख्तगी देखें। ईमान जो होता है इंसान को क्या अता करता है, डेयरिंग अता करता है। ईमान जो होता है मुसलमान को एक चाह पेश करना सिखाता है लोगों को। तो इन लोगों ने क्या कहा, सारे झाग जो थे जो सारे जो वो थे लकड़ियां लकड़ियां वो सब खत्म हो गई। उसको 10 जब सांप ने निगल लिया तो इन लोगों ने मूसा अलैहि सलाम की ओरिजिनल क्वालिटी को पहचान लिया, क्योंकि जादूगर जानते थे कि जादू की फील्ड में ऐसा कोई जादू अभी तक नहीं आया कि दूसरे जादू को निगल ले। वो समझ गए ये ओरिजिनल है, मतलब मूसा अलैहि सलाम कोई मिरेकल कोई मौजजा दिखा रहे हैं। अब फिरौन को बहुत बुरा लगा कि ये कैसे बगैर मेरी इजाजत के ईमान लेकर आ गए, और उसने कह दिया तुम लोग सब प्लान करके आए थे, तुम सब एक दूसरे के क्या हो, गुरु चेले हो, तुम आपस में एक दूसरे में डिस्कशन करके ही पहले से ही आए थे, तो अब मैं क्या करूंगा, तुम्हारे हाथ पैर कटवा दूंगा। तो उसने क्या किया, हाथ पैर कटवाने के लिए हुक्म दे दिया और वो तो खुश हो गए कि भाई जैसे ही हमें ईमान मिला वैसे के वैसे ही हमें क्या मिल गई, शहादत मिल गई। हम रोशन निशानियां सामने आ जाने के बाद सदाकत तुझे तरजीह दें, तो जो कुछ करना चाहे कर ले, तू ज्यादा से ज्यादा बस इसी दुनिया की जिंदगी का फैसला करता है। अब देखें, उनको जब हक पता चल गया तो वो हक बोलने वाले भी हो गए। तो उन्होंने क्या कहा कि काटना है ना, हमारे हाथ पैर काटना है, हमें क्या कर देगा, तू कत्ल ही तो कर सकता है ना, इससे ज्यादा क्या कर सकता है, हमारे दिल का ईमान तो नहीं निकाल सकता, कत्ल करेगा ना, कर दे, और क्या कर सकता है इससे ज्यादा, दुनिया में यही कोई किसी को एक्सट्रीम जो सजा दे सकता है वो कत्ल की होती है, उससे आगे तो नहीं बढ़ सकता ना, तो तू हमारे दुनिया के मामले का फैसला कर दे, हम अपने दीन के मामले में ज्यादा फिक्रमंद है। तो जो कुछ करना चाहे कर दे, दुनिया की जिंदगी का फैसला कर सकता है यानी कत्ल कर सकता है, हम तो अपने रब पर ईमान ले आए ताकि वो हमारी खताएं मुआफ कर दे, और इस जादूगरी से जिस पर तूने हमें मजबूर किया था दरगुजर फरमाए, अल्लाह ही अच्छा है और वही बाकी रहने वाला है। यानी अब वो क्या कर रहे हैं, जब कत्ल का हुक्म दे दिया तो तौबा कर रहे हैं कि हमने क्या किया,
अल्लाह की नाफरमानी की जादूगरी करके, क्योंकि अल्लाह जादूगरों को कामयाब नहीं करता। तो अल्लाह हमें इस पर माफ फरमाए कि हम मूसा अलैहि सलाम के खिलाफ खड़े हुए, और दूसरी बात यह कि जादूगरी जैसा गंदा काम किया। तीसरी बात यह कि अल्लाह सुबहान तआला जब हमें माफ कर दे तो हमें क्या कर ले, एक्सेप्ट कर ले, कबूल कर ले। हकीकत यह है कि जो मुजरिम बनकर अपने रब के हुजूर हाजिर होगा उसके लिए जहन्नम है जिसमें वो ना जिएगा ना मरेगा। देखिए हम वो ये कह रहे हैं कि जो मुजरिम बनकर अल्लाह के सामने जुर्म की हालत में, उसकी नाफरमानी की हालत में रहेगा तो वो तो जहन्नम में जाएगा। तो अल्लाह से हम तौबा करते हैं कि अल्लाह हमें क्या कर, पाक साफ कर दे हमारे गुनाहों से, और फिर अपने पास बुला ले। और जो इसके हुजूर मोमिन की हैसियत से हाजिर होगा, जिसने नेक अमल किए होंगे, ऐसे सब लोगों के लिए बुलंद दर्जे हैं। तो ये जनरल दो स्टेटमेंट आ गई कि कोई अगर नेकोकार है तो अल्लाह के पास जन्नत है, कोई अगर बदकार है तो अल्लाह के यहाँ जहन्नम है। सदाबहार बाग हैं जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी, इनमें वो हमेशा रहेंगे। ये जजा है उस शख्स की जो पाकीजगी प्यार करे, हाँ मतलब वो अपने आप को प्योर रखे, अपने दिल को भी, अपने आप को भी, अपने ऊपर जाहिर और बातिन दोनों को क्या करे, पाक रखे। हमने मूसा अलैहि सलाम पर वही की कि अब रातों रात मेरे बंदों को लेकर चल पड़। किसको? सारे बनी इसराइल को, 6 लाख लोगों को लेकर मिस्र से रातों रात निकल जाओ, और फिरौन तुम्हारा पीछा भी करेगा, ऐसा नहीं कि वो छोड़ देगा। तो लेकर निकलो, फिरौन पीछे होगा और आगे दरिया होगा, लेकिन अल्लाह के इज्न से सब कुछ हो जाएगा, यानी दरिया पार हो जाएगा और फिरौनी जो होंगे गर्क हो जाएंगे। हमने मूसा अलैहि सलाम पर वही की कि अब रातों रात मेरे बंदों को लेकर चल पड़, और इनको उनके लिए समंदर में से सूखी सड़क बना ले। कैसे बना ले? असा मारा और अल्लाह ने दो टुकड़ों में समंदर को डिवाइड कर दिया। और मेरे बंदों को लेकर समंदर में से सूखी सड़क बना ले, तुझे किसी के ताकुब का जरा खौफ ना हो। ये कोई तेरे तुमको क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है, कोई पीछा कर रहा है, तो उस पीछे के उनको जो फिरौन पीछा कर रहा है उससे डरने की जरूरत नहीं, और ना समंदर के बीच से गुजरते हुए डर लगे। यानी अल्लाह ने कहा कि पहले सारे डर निकाल दो, डर अगर होगा तो काम बराबर नहीं होगा। तो इंसान जब डर में होता है तो क्या होता है कि काम भी उसके गलत हो रहे होते हैं। तो पहले डर खत्म करो, ना पीछे से वो तुम्हें हमला कर सकेगा और ना आगे का दरिया जो है वो कुछ तुम्हारा, तुम उसमें गर्क हो सकते हो। तो क्या करो, जैसे मैं कह रहा हूँ वैसे करो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि तुम सब चलते चले जाओ, और फिर दरिया पर अपना असा मारना ताकि वो क्या हो जाए, पहाड़ों की तरह खड़ा हो जाए और दरिया में रास्ता बन जाए, और ना समंदर के बीच से गुजरते हुए डर लगे। जब तुम गुजरोगे तो ये ना हो डर रहते रहना कि दोबारा से पानी मिल जाएगा। यानी अल्लाह पे अगर तुम्हारा पुख्ता ईमान है तो यकीन के साथ उस दरिया को पार करो, डरो नहीं। पीछे से फिरौन अपने लश्कर लेकर पहुंचा और फिर समंदर उन पर छा गया। मूसा अलैहि सलाम निकल गए और इनके ऊपर समंदर ने घेर कर लिया, जैसा कि छा जाने का हक था। यानी कि जिस तरह से समंदर एक बाकायदा होता है, उसी तरह से ये जो थे बीचों बीच समंदर में, सोचे क्या होता है बीच समंदर में, वो उस जगह पर इन लोगों ने, अल्लाह ने उनको गर्क कर दिया। ऐ बनी इसराइल, हमने तुमको तुम्हारे दुश्मन से निजात दी, फिरौन से निजात दी, और तूर के दाएं जानिब तुम्हारी हाजिरी के लिए वक्त मुकर्रर किया, और तुम पर मन और सलवा उतारा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तूर पर 40 रातों के लिए बुलाया, फिर तौरात दी, मन सलवा दिया, खाओ हमारा दिया हुआ रिस्क, पाक रिस्क, और उसकी सरकशी ना करो, वरना तुम पर मेरा गफलत तोड़ गफलत सॉरी गजब टू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पाक रिस्क खाओ हमारा दिया हुआ पाक रिस्क, और उसे खा कर सरकशी ना करो, वरना तुम पर मेरा गजब टूट पड़ेगा, और जिस पर मेरा गजब टूटा वो फिर गिर कर ही रहा। अलबत्ता जो तौबा कर ले और ईमान लाए और नेक अमल करे,
तौबा करे, ईमान लाए, नेक अमल करे, तो क्या होगा? फिर सीधा चलता रहे, उसके लिए मैं बहुत दरगुजर करने वाला हूँ। सीधा चलता रहे मतलब सिराते मुस्तकीम पर चलता रहे। और क्या चीज तुम्हें तो अपनी कौम से पीछे ले आई? मूसा अलैहि सलाम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मूसा अलैहि सलाम को तूर पहाड़ पर बुलाया 40 रातों के लिए, आओ आके तौरात ले लो। वो 70 सहाबा को लेकर आए, 70 अपने कंपेनियंस को लेकर आए। अब वो जो कंपेनियंस थे उनको मूसा अलैहि सलाम ने ठहरा दिया कहीं, रुका दिया रास्ते में, और खुद बहुत तेजी से क्या करते हैं, फिरौन के दरबार में पहुंच जाते, सॉरी टूर पर वो लेने, किताब लेने के लिए पहुंच जाते हैं मूसा अलैहि सलाम वक्त से पहले। यानी कि भाई तुम लोग चलो मेरे पीछे पीछे आओ, हम कहते हैं ना कि मैं आगे बढ़ती हूँ, तुम मेरे पीछे से आओ। तो उस तरीके से इन्होंने 70 लोगों को कहा कि मैं आगे बढ़ता हूँ, तुम पीछे आओ, आहिस्ता आहिस्ता से, मैं जल्दी जल्दी पहुंचता हूँ। तो मूसा अलैहि सलाम भी ऐसे ही जल्दी जल्दी पहुंच गए, और कहाँ पहुंचे? वादिय तूर में, तूर पहाड़ के पास, अल्लाह से कलाम लेने के लिए। अल्लाह ने कहा कि तुम क्यों जल्दी निकल कर आ गए? सीधा चलता रहे, उसके लिए मैं बहुत दरगुजर करने वाला हूँ। और क्या चीज तुम्हें अपनी कौम से पहले ले आई मूसा? यानी कौम को पीछे छोड़ दिया और तुम 70 लोगों को छोड़ के आगे बढ़ गए। इसने अर्ज किया, वो बस मेरे पीछे आ ही रहे हैं, मैं जल्दी करके तेरे हुजूर आ गया ए मेरे रब, ताकि तू मुझसे खुश हो जाए। ठीक है, उन्होंने क्या कहा? या अल्लाह, मैं तो इसलिए जल्दी जल्दी आ गया ताकि तू मुझसे राजी हो जाए, कि देखो इसको कितनी जल्दी है अल्लाह से मुलाकात का, कितना शौक है। तो अल्लाह ने क्या कहा, फरमाया, अल्लाह ने फरमाया, अच्छा तो सुन, हमने तुम्हारे पीछे तुम्हारी कौम को आजमाइश में डाल दिया और सामरी ने उन्हें गुमराह कर दिया। यानी तुम जो जल्दी जल्दी आ गए और पूरी जो पीछे कौम रह गई थी, वो सब के सब क्या हो गई? गुमराह हो गई। कैसे गुमराह हो गई? कि वो बछड़े की पूजा करने लगी, सामरी ने एक बछड़ा बना के दे दिया उसको, और उसको उन लोगों ने अपना खुदा बना लिया। अपनी कौम की तरफ पलटा जाकर पलटा जाकर उसने कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, क्या तुम्हारे रब ने तुमसे अच्छे वादे नहीं किए थे? कहा, मूसा अलैहि सलाम ने सब गुस्से, सॉरी हम यहाँ से पढ़ लेते हैं, फरमाया, अच्छा तो सुन, हमने तुम्हारे पीछे तुम्हारी कौम को आजमाइश में डाल दिया है और सामरी ने उन्हें गुमराह कर डाला। मूसा अलैहि सलाम सख्त गुस्से और रंज की हालत में अपनी कौम की तरफ पलटे जाकर उसने कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, क्या तुम्हारे रब ने तुमसे अच्छे वादे नहीं किए थे? क्या तुम्हें दिन लग गए थे, या तुम अपने रब का गजब ही अपने ऊपर लाना चाहते होते, कि तुमने मुझसे वादा खिलाफी की? तुमने जो टाइम मैंने दिया उसके खिलाफ पहले से आ गए, तो तुम्हारी उम्मत जो है फितने में पड़ गई, और फिर फितना भी कौन सा? शिर्क का फितना, इतने गहरे फितने में पड़ गई। सब गुस्से और रंज की हालत में अपनी कौम की तरफ पलटा जाकर उसने कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, क्या तुम्हारे रब ने तुमसे अच्छे वादे नहीं किए थे? क्या तुम्हें दिन लग गए थे, या तुम अपने रब का गजब ही अपने ऊपर लाना चाहते थे, कि तुमने मुझसे वादा खिलाफी कर ली? उन्होंने जवाब दिया, हमने आपसे वादा खिलाफी नहीं इख्तियार की, हमने आपसे वादा खिलाफी नहीं इख्तियार की। मामला ये हुआ कि लोगों के जेवरात के बोझ से हम लद गए, हम लद गए थे। अब इंसान जब किसी मुसीबत में निकलता है तो फिर क्या करता है? अपने डॉक्यूमेंट्स, वैल्यूएबल्स और ज्वेलरी लेता है, उसके अलावा सब चीज छोड़ देता है। ठीक है, तो यहाँ पर भी इन लोगों ने क्या किया था, सारी ज्वेलरी ले ली थी, और उसका इतना बोझ हो गया था, इनसे संभाला नहीं जा रहा था। तो सामरी ने कहा कि ये सब बोझ फेंक दो, जो भी तुम्हारा, जो भी ज्वेलरी है, जो भी सब कुछ है, उसको फेंक दो। फिर उसने उस सोने चांदी को उठाकर क्या किया, एक गाय की शेप में एक शक्ल बना दिया,
एक स्टैच्यू बना दिया जिसकी ये लोग क्या करने लगे, इबादत करने लगे। उसने ये कहकर बना दिया कि ये तुम्हारी मतलब ये जो गाय है यही तुम्हारी माबूद है, यही तुम्हारा खुदा है और यही मूसा अलैहि सलाम का भी खुदा है। तो सबने क्या किया, उसी को फॉलो करना शुरू कर दिया। तो अब ये मूसा अलैहि सलाम की कौम के लोग क्या कह रहे हैं, हमने आपसे वादा खिलाफ कुछ अपने इख्तियार से नहीं की थी। मामला तो ये हुआ कि लोगों के जेवरात के बोझ से हम लदे गए थे और हमने इस बस को इस हमने बस इनको फेंक दिया था। फिर उस तरह सामरी ने भी कुछ और इनके लिए एक बछड़े की मूरत बनाकर निकाल लाया, जिसमें से बैल किसी आवाज निकलती थी। लोग पुकार उठे, यही है तुम्हारा रब और मूसा का वादा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इनके लिए एक बछड़े की मूरत बनाकर निकाल लाया जिसमें से बैल की सी आवाज निकलती थी। अब वो उसने कुछ इस तरीके से बनाया था बैल को कि उसके अंदर जब हवा पास होती थी, ठीक है, तो वो हवाओं की वजह से जब उसके नाक से और मुंह से बैल की हवा, वो गाय के उससे हवा जाती थी, तो ऐसा लगता था कि किसी बैल ने बैल आवाज कर रहा है। और ये खुद कहता है सामरी कि मैंने जिब्रील अलैहि सलाम को देखा या किसी फरिश्ते को देखा जिनके पैरों के नीचे से कुछ मिट्टी मैंने उठा ली और इस बैल के गाय के मुंह में डाल दी, तो वो बोलने लगा। अब बोलता भी कुछ ऐसी कोई खास बातें नहीं करता था, वो सिर्फ बैल की सी आवाज निकलती थी तो इनको लगा कि ये तो लकड़ी पत्थर का होने के बावजूद कैसे बोल रहा है। और उनके लिए एक बछड़े की मूरत बनाकर निकाल लाया जिसमें से सामरी बछड़े की मूरत बना के निकाल लाया जिसमें से बैल की सी आवाज निकलती थी। लोग पुकार उठे, यही है तुम्हारा खुदा और मूसा का खुदा। मूसा उसे भूल गया, यानी वो 40 साल के 40 दिन के लिए, 30 दिन का बोल के 40 दिन के लिए चले गए, वो भूल गए थे, इसीलिए मैं तुमको याद दिला रहा हूँ कि ये है तुम्हारा खुदा। मूसा अलैहि सलाम उसे भूल गए थे, क्या वो ना देखते थे कि ना वो उनकी बात का जवाब देता है और ना उनके नफा और नुकसान का कुछ इख्तियार रखता है। मतलब वो जो बुत तो इन लोगों ने बनाया है सोने चांदी का, वो कुछ काम का नहीं है। हारून अलैहि सलाम मूसा अलैहि सलाम के आने से पहले ही इनसे कह चुके थे कि लोगों तुम इसकी वजह से फितने में पड़ गए हो, तुम्हारा रब तो रहमान है, बस तुम मेरी पैरवी करो और मेरी बात मानो। मगर उन्होंने इससे कह दिया कि हम तो उसी के परस्तिश करते रहेंगे जब तक के मूसा वापस ना आ जाएं, यानी हम तो गाय को ही मानते रहेंगे जब तक के मूसा हमारे हमें आकर बता ना दे। मूसा अलैहि सलाम कौम की को डांटने के बाद हारून के तरफ पलटा, यानी अपने भाई की तरफ पलटे और बोला, हारून तुमने जब देखा था कि ये गुमराह हो रहे हैं शिर्क करके, तो किस चीज ने तुम्हारा हाथ पकड़ा था कि मेरे तरीके पर अमल ना करो? क्यों तुमने उनको नहीं रोका? तुमको रोकना चाहिए था। हारून तुमने क्या किया, उनको नहीं रोका, तो किस चीज ने तुम्हारा हाथ पकड़ा था कि मेरे तरीके पर अमल ना ना करो? क्या तुमने मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की? हारून अलैहि सलाम ने जवाब दिया, सख्त मेरी माँ के बेटे, ऐ मेरी माँ के बेटे, मेरी दाढ़ी ना पकड़, ना मेरे सर के बाल खींच। मुझे इस बात का डर था कि तू आकर कहेगा तुमने बनी इसराइल में फूट डाल दिया और मेरी बात का पास ना रखिया। मूसा अलैहि सलाम ने
मूसा अलैहि सलाम ने कहा, ऐस और सामरी तेरा क्या मामला है? इसने जवाब दिया, मैंने वो चीज देखी थी जो इनके इन लोगों को नजर ना आई, बस मैंने रसूल के नक्शे कदम से एक मुट्ठी उठा ली और उसको डाल दिया। मेरे नफ्स ने मुझे कुछ ऐसा ही भला समझाया। यानी सामरी ने कहा कि मेरे दिल में हुआ कि मैं इन लोगों को एक बुत बना के दे दूं, क्योंकि जब मूसा अलैहि सलाम चले गए हैं 30 साल के लिए, 30 दिन के लिए, तो उससे ज्यादा दिन हो गए, तो उससे बेटर है कि हम उसके आने से पहले पहले इस चीज का इंतजाम कर लें। तो खुदा बना लिया और उसकी पूजा शुरू कर दी। नक्शे कदम से एक मुट्ठी उठा ली और उसको डाल दिया। मेरे नफ्स ने मुझे पकड़ लिया। तो सामरी को उसके नफ्स ने कहा, मुझे ऐसा ही मेरे नफ्स ने समझाया। मूसा अलैहि सलाम ने कहा, अच्छा तू जा, अब जिंदगी भर तुझे यही पुकारते रहना है कि मुझे ना छुओ, मुझे ना छूना, और तेरे लिए दर्द और तेरे लिए बासपुरस का एक वक्त है। अब यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला ने, मूसा अलैहि सलाम ने जब सबसे इंक्वायरी कर ली अपने भाई से, अपनी कौम से और सामरी से, तो सामरी को कह दिया कि जा, तू ऐसे ही घूमता रहेगा, अल्लाह तुझे अजाब में मुब्तला कर देगा। तो फिर अल्लाह सुबहान तआला ने मूसा अलैहि सलाम ने कहा, अच्छा तू जा, अब जिंदगी भर तुझे यही पुकारते रहना है कि मुझे ना छोड़। अब कहा जाता है सामरी को कुछ ऐसी स्किन डिजीज हो गई थी कि वो लोगों से दूर भागता फिरता था, क्योंकि उसको ही तकलीफ होती थी, और देख अपना अपने और देख मूसा अलैहि सलाम और देख अपने इस खुदा को जिस पर तू रिझा हुआ था, अब हम उसे जला डालेंगे और रेजा रेजा करके दरिया में बहा देंगे। अब मूसा अलैहि सलाम ने क्या किया, उसने जो सामरी ने गाय बनाई थी उसको जलाया, और जला के क्या किया, दरिया में डाल दिया। अब कुछ स्कॉलर्स कहते हैं कि अगर आज भी आप नॉन मुस्लिम्स में देखें तो वो क्या करते हैं, ऐसे ही इंसान को जलाते हैं और उसकी जो राख होती है वो दरिया में डाल देते हैं। ठीक है, तो मूसा अलैहि सलाम ने क्या किया था, जलाया, ये लोग जलाते हैं, फिर क्या किया, उसकी राख को दरिया में डाल दिया। तो इन्होंने भी क्या किया, ये जलाने लगे और उसकी राख को क्या करने लगे, दरिया में डालने लगे। और आज तक नॉन मुस्लिम यही रिचुअल फॉलो करते हैं डेथ सेरेमनी के टाइम पर, किसी का इंतकाल हो जाता है वो इसी तरह से किया करते हैं। लोगों, तुम्हारा खुदा तो बस एक ही खुदा है, जिसके सिवा कोई और खुदा नहीं है, हर चीज पर उसका इल्म हावी है। और इस तरह हम पिछले गुजरे हुए हालात की तरफ खबरें तुमको सुनाता है, हालांकि हमने खास अपने हाथ से तुमको एक अगर सॉरी अपने हाथ से तुमको एक जिक्र दर्स दर्से नसीहत अता किया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस तरह हम पिछले गुजरे हुए हालात की खबरें तुमको सुनाते हैं, यानी कुछ पिछले वाकयात सुनाते हैं। मूसा अलैहि सलाम की जिंदगी के तीन पहलू बता दिए कि वो मदियन से कैसे आ रहे थे, तो अल्लाह ने उनसे कलाम किया, उनसे कत्ले खता हो गई तो किस तरह से अल्लाह ने दरगुजर किया। फिर अल्लाह सुबहाना तआला ने मूसा अलैहि सलाम के ताल्लुक से के फिरौन के दरमियान में कैसे उन्होंने तबलीग की, सब कुछ बता दिया। ए मोहम्मद, इस तरह हम पिछली गुजरे हुए हालात की खबरें तुमको सुनाते हैं,
और हमने खास अपने हाथ से तुमको एक जिक्र दरस नसीहत यानी कुरान अता किया है, जो कोई इसे मुंह मोड़ेगा वो कयामत के दिन सख्त या सख्त बार गुना बारे गुना उठाएगा, और ऐसे सब लोग हमेशा इसके वबाल में गिरफ्तार रहेंगे, और कयामत के दिन उनके लिए उस जुर्म की जिम्मेदारी का बोझ बड़ा तकलीफ दा बोझ होगा। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब यसीरा, अल्लाह हमें हिसाब किताब की आसानी अता फरमा। हम मुजरिमों को इस हाल में घेर लाएंगे कि उनकी आंखें दहशत के मारे पथराई हुई होंगी, आपस में चुपके चुपके कहेंगे कि दुनिया में मुश्किल ही से तुमने कोई 10 दिन गुजारे होंगे। अब यहाँ पर क्या बयान किया जा रहा है कि मूसा अलैहि सलाम जो थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से फरमाया जा रहा है कि अल्लाह सुबहान तआला ने आपको भी किताब दी है, वो किताब भी बायस नसीहत है जिस तरह से मूसा अलैहि सलाम को दी गई थी। और ऐसे लोग हमेशा इसके वबाल में गिरफ्तार रहेंगे, और कयामत के दिन उनके लिए इस जुर्म की जिम्मेदारी का बोझ बड़ा तकलीफ दा होगा, उस दिन जबकि सूर फूका जाएगा और हम मुजरिमों को इस हाल में घेर लाएंगे कि इनकी आंखें दहशत के मारे पथराई हुई होंगी। याद रखें, दो सूर फूके जाएंगे, दो ट्रम्पेट ब्लो किए जाएंगे। पहला एक ट्रम्पेट, जब पहला सूर फूका जाएगा तो सारी दुनिया को अल्लाह सुबहान तआला मौत की नींद सुला देंगे, सबके सब मौत आ जाएगी। फिर अराउंड 40 साल बाद दूसरा सूर फूका जाएगा, तो यहाँ पर दूसरे सूर की बात हो रही है कि वो सूर फूकने के बाद सारे लोग बड़ा तकलीफ दा बोझ होगा, उस दिन जबकि सूर फूका जाएगा तो सारे लोगों को उठाया जाएगा, ठीक है, दूसरे सूर में दोबारा से उठाया जाएगा, और हम मुजरिमों को इस हाल में घेर लाएंगे कि उनकी आंखें दहशत के मारे पथराई हुई होंगी, आपस में चुपके चुपके कहेंगे कि दुनिया में मुश्किल ही से तुमने कोई 10 दिन गुजारे होंगे, यानी कि इतना सा अरसा तुम दुनिया में रहकर आए हो, हमें खूब मालूम है कि वो क्या बातें कर रहे होंगे। हम ये भी जानते हैं कि उस वक्त इनमें से ज्यादा मोहताज अंदाजे लगाने वाला होगा, वो कहेगा कि तुम्हें तुम्हारी दुनिया की जिंदगी बस एक दिन की थी, यानी क्या कहा गया कि तुम जो हो दुनिया में कोई लंबा चौड़ा अरसा नहीं रहकर आए हो बल्कि बस एक दिन गुजार कर आए हो। ये भी वो कहेगा जो बहुत इल्म रखने वाला होगा इन लोगों में। ये लोग तुमसे पूछते हैं कि आखिर उस दिन ये पहाड़ कहाँ चले जाएंगे, कयामत के दिन पहाड़ कहाँ जाएंगे, कहो कि ये कि मेरा रब उनको धूल बनाकर उड़ा देगा, यानी इतना हल्का कर देगा कि धूल की मिकदार कि जैसे कोई धूल उड़ती फिरती है वैसे पहाड़ उड़ते फिरेंगे। कितना सोचे हौलनाक ही वाला दिन होगा कि आसमानों में पहाड़ उड़ रहे हैं, उस दिन ये पहाड़ कहाँ चले जाएंगे, कहो कि मेरा रब उनको धोकर ये लोग तुमसे पूछते हैं कि आखिर उस दिन ये पहाड़ कहाँ चले जाएंगे, कहो कि मेरा रब इनको धूल बनाकर उड़ा देगा और जमीन को ऐसा हमवार चटियल मैदान बना देगा जैसे कि मैदे की प्लेन रोटी होती है वैसे ही मैदान बन जाएगा, यानी ऊपर के सारे बोझ निकाल दिए जाएंगे और अंदर के भी बोझ निकाल दिए जाएंगे, तो वो क्या बन जाएगी, बिल्कुल प्लेन रोटी की तरह हो जाएगी, चटियल मैदान बना देगा कि उसमें तुम कोई बल और सिलवट ना देखोगे, एकदम साफ सुथरी मैदे की रोटी होती है बगैर बल और सिलवट की। उस रोज सब लोग मुनादी
मुनादी की पुकार पर सीधे चले आएंगे, यानी सूर फूकने वाले की पुकार पर सब सीधे चले आएंगे, कोई हमारा और कोई जरा अकड़ ना दिखा। सब लोग मुनादी की पुकार पर, मुनादी मतलब निदा देने वाला, पुकारने वाले की पुकार पर सीधे चले आएंगे, कोई जरा अकड़ ना दिखा सकेगा, और आवाज़े रहमान के आगे दब जाएंगी, यानी कोई वहां पर आवाज नहीं कर सकेगा, रहमान की आवाज सिर्फ बुलंद होगी और बाकी कोई बात नहीं कर सकेगा। एक सरसराहट के सिवा तुम कुछ ना सुनोगे। सरसराहट कैसी होती है? जैसे इंसान फुसफुसाता है, या फिर खाली सांसों की जो आवाजें होती हैं, बहुत सन्नाटा होता है, तो वैसी आवाजों के अलावा कोई आवाज नहीं होगी उस रोज। शफात कार गर ना होगी, कोई सिफारिश उस दिन काम ना आएगी। उस रोज शफात कार गर ना होगी, इल्ला किसी को रहमान इसकी इजाजत दे दे और इसकी बात सुनना पसंद करे। अल्लाह जिसको इजाजत देगा वो सिफारिश करेगा, जिसको नहीं देगा वो सिफारिश भी नहीं कर सकेगा। वो लोगों का अगला पिछला सब हाल जानता है। अल्लाह ने कह दिया सिफारिश के लिए इल्म चाहिए, जो कि हमारे अपने पास है। लोगों का अगला पिछला हाल जानता है और दूसरों को इसका पूरा इल्म नहीं है। लोगों के सर उस हई और लोगों के सर उस हई और कयूम के आगे झुक जाएंगे। लोगों के सर उस हई और कयूम के आगे झुक जाएंगे, ना मुराद होगा उस शक ना मुराद होगा जो उस वक्त किसी जुल्म का बारे गुना उठाए हुए होगा, और किसी जुल्म या हक तलफी का खतरा ना होगा उस शख्स को जो नेकी और किसी जुल्म या हक तलफी का खतरा ना होगा उस शख्स को जो नेक अमल करेगा, उसके साथ वो मोमिन भी होगा। ईमान और नेक अमल से वो जन्नत में जाएगा और उसे कोई खौफ ना होगा। और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी तरह हमने इसे कुरान अरबी बनाकर नाजिल किया। अरबी जबान चूंकि इजीएस्ट जबान, अल्लाह ने अरबी को पसंद किया और उसमें कुरान नाजिल किया, और उसमें तरह तरह के तंबीहात की, तरह तरह से वार्निंग दी है, शायद के ये लोग कजरवी से बच सकें या इनमें कुछ होश के आसार इसके बदौलत पैदा हो जाएं। बस बाला वो बढ़तर है अल्लाह, बादशाह हकीकी। और देखो कुरान पढ़ने में जल्दी ना, देखो कुरान पढ़ने में जल्दी ना किया करो जब तक कि तुम्हारी तरफ उसकी वही तकमील को ना पहुंच जाए, और दुआ करो कि ऐ परवरदिगार मुझे मजीद इल्म अता फरमा। आयत नंबर 114 में दुआ है, रब्बी ज़िदनी इल्मा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब कुरान नाजिल होता था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबान जल्दी जल्दी फेरना शुरू कर देते थे, तो अल्लाह फरमाता है कि इतनी जल्दी ना करो, कुरान पढ़ने में इतनी जल्दी ना करो, हमने इससे ज्यादा सॉरी दुआ और दुआ तुम्हारी तरफ उसकी वही तकमील को पहुंच सकती है, और दुआ करो कि ए परवरदिगार मुझे मजीद इल्म अता फरमा। और दुआ दुआ सॉरी और दुआ करो कि ए परवरदिगार मुझे मजीद इल्म अता फरमा। हमने उनसे पहले आदम को एक हुक्म दिया था मगर वो भूल गया, और हमने उसमें अजम ना पाया। याद करो वो वक्त जबकि हमने फरिश्तों से कहा था कि आदम को सजदा करो, वो सब सजदे सजदा कर गए मगर एक इबलीस था, इनकार कर गया कर बैठा। इस पर हमने आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि देखो ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है,
ऐसा ना हो कि ये तुम्हें जन्नत से निकलवा दे और तुम मुसीबत में पड़ जाओ। तू हमें हर तू हमें यह आसाइश हासिल है तो हमें आसाइश हासिल है कि ना भूखे भूखे नंगे रहते हैं हो। यानी ये जो लोग हैं ये क्या कह रहे हैं, ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है। अल्लाह सुबहाना ताला ने आदम अलैहि सलाम और अम्मा हव्वा से कहा कि शैतान दुश्मन है, उससे दूर रहना वरना वो तुमको बहका देगा और तुम मुसीबत में पड़ जाओगे। यहाँ तक कि तुम्हें ये आसाइश हासिल है कि ये कि तुम्हें ये आसाई से हासिल है कि ना भूखे नंगे रहो और प्यास और धूप तुम्हें सताती और प्यास और धूप तुम्हें सताती है, लेकिन शैतान ने इस को फिसलाया रह कहने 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 लगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस हम 1 मिनट में आते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहाँ पर अल्लाह सुबहानहु तआला ने कयामत का एक मंजर बयान किया कि किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज्जत सूर फूकेंगे और किस तरह से लोगों को उठाया जाएगा। यहाँ तो तुम्हें आसाइश हासिल है कि ना भूखे नंगे रहते हो ना प्यास और धूप तुम्हें सताती है, लेकिन शैतान ने इसको फिसलाया कहने लगा। अब आदम अलैहि सलाम और अम्मा हव्वा का वाक्य आ रहा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि तुम दोनों शैतान से दूर रहना और जन्नत के जो फल हैं वो बाफरागत खाना, लेकिन एक दरख्त के करीब ना जाना। देखो देखो शैतान तुम्हारा तुम्हारी बीवी का दुश्मन है, शैतान तुम्हारा तुम्हारी बीवी का दुश्मन है। ऐसा ना हो कि ये तुम्हें जन्नत से निकलवा दे और तुम मुसीबत में पड़ जाओ। यहाँ तो तुम्हें ये आसाइश हासिल है कि ना भूखे नंगे रहते हो ना प्यास और धूप तुम्हें सताती है। देखे ना, जन्नत में तमाम फैसिलिटीज अवेलेबल है, बिल्कुल लग्जूरियस लाइफ है और वो उसमें एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन शैतान ने इसको फिसलाया। कहने लगा, आदम बताऊं तुम्हें वो जन्नत जिससे अबदी जिंदगी और लाजवाल सल्तनत हासिल होती है, यानी तुम्हें हमेशा की जिंदगी मिल जाएगी और तुम हमेशा की जिंदगी के साथ साथ ऐसी सल्तनत पालोगे जो कभी खत्म नहीं होगी, ऐसी किंगशिप तुम्हें मिल जाएगी। तो ये कब होगा? जब तुम वो दरख का फल खा लोगे। आखिरकार वो दोनों मियाँ बीवी उस दरख का फल खा गए। नतीजा ये हुआ कि फौरन ही उनके सतर एक दूसरे के आगे खुल गए और लगे दोनों अपने आप को जन्नत के पत्तों से ढांकने। आदम अलैहि सलाम ने अपने रब की नाफरमानी की और राह रास्त से भटक गया। फिर उसके रब ने उसे बरगजीदा किया और उसकी तौबा कबूल कर ली और उसे हिदायत बख्शी। अल्लाह सुबहानहु ताला यहाँ पर फरमाते हैं कि आदम अलैहि सलाम, ये फितरी चीज है, इंसान ढका छुपा रहना चाहता है, इंसान की फितरत में है अपने औरा अपनी छुपी हुई पोशीदा चीजों को कवर करना, लेकिन जब इंसान शैतान का पैरो होता है
उस शैतान ने अल्लाह से वादा किया है कि जो मेरी मेरी पैरवी करेगा तो मैं उसको क्या करवाऊंगा, मैं उससे नाफरमानी के काम करवाऊंगा और बेहयाई के काम करवाऊंगा। तो जैस जब इंसान शैतान की मानना शुरू करता है तो वो बेहयाई की तरफ चला जाता है और फिर उसकी हया खत्म हो जाती है और फिर वो बरहना होता चला जाता है। तो जिस कदर जो ढक छुप कर रहता है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा के खातिर जीता है, क्योंकि अल्लाह ने लिबास को अपनी निशानी कहा है और ये जो मतलब बरहनापन को क्या कहा है, ये शैतान का हथकंडा कहा है। तो ये ऐसा ही हुआ अम्मा हव्वा और आदम अलैहि सलाम के साथ। और जन्नत के खुल गए और लगे और सतर ढकने, तो अब क्या हुआ कि वो सतर क्यों ढक रहे थे, क्योंकि उनकी फितरत में क्या थी, अपने आप को ढाकने का शऊर था। और ये जन्नत का ही मतलब शेवा है कि लोग ढके छुपे रहे। तो शैतान ने इस तरीके से उनको फिसला कर उन दोनों को जन्नत से निकलवा दिया। आदम अलैहि सलाम ने अपने रब की नाफरमानी की और राह रास्त से भटक गए। फिर उसके रब ने उसे बरगजीदा किया और उसकी तौबा कबूल कर ली और उसे हिदायत बख्शी। फिर आदम अलैहि सलाम ने दुआ की अल्लाह सुबहाना व तआला से, रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। तो आदम अलैहि सलाम और अम्मा हव्वा को जन्नत में बुला लिया गया क्या, और उसकी तौबा कबूल कर ली और उसे हिदायत बख्शी और फरमाया तुम दोनों। उसके रब ने उसे बरगजीरा किया और उसकी तौबा कबूल कर ली और उसे हिदायत बख्शी और फरमाया तुम दोनों फरीक यानी इंसान और शैतान यहाँ से उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन रहोगे। अब अगर मेरी तरफ से तुम्हें कोई हिदायत पहुंचती है तो जो कोई मेरे उस हिदायत की पैरवी करेगा वो ना भटकेगा ना बदबख्ती में मुब्तला होगा, और जो मेरे जिक्र दर से नसीहत से मुंह मोड़ेगा उसके लिए दुनिया में तंग जिंदगी है जिंदगी होगी और कयामत के रोज हम उसे अंधा उठाएंगे। वो कहेगा परवरदिगार दुनिया में तो मैं आंखों वाला था, यहां मुझे अंधा क्यों उठाया। कयामत के रोज हम उसे अंधा उठाएंगे। वो कहेगा परवरदिगार दुनिया में तो आंखों वाला था, यहां मुझे अंधा क्यों उठाया। अल्लाह ताला फरमाएगा हाँ इसी तरह तो हमारी आयात को इसी तरह तो हमारी आयात को जबकि वो तेरे पास आई थी तूने भुला दिया था, उसी तरह आज तू भुलाया गया। जो अल्लाह को भुला देता है अल्लाह की आयतों को भुला देता है, अल्लाह भी उसको भुला देता है। इसी तरह हम हद से गुजरने वाले और अपने रब की आयात ना मानने वालों को दुनिया में बदला देते हैं और आखिरत का अजाब ज्यादा सख्त और ज्यादा देर पा है। फिर क्या इन लोगों को तारीख के यानी हिस्ट्री के उस सबक से कोई हिदायत ना मिली कि इनसे पहले कितनी ही कौमों को हम हलाक कर चुके हैं जिनके बर्बाद शुदा बस्तियों में आज ये चलते फिरते हैं, यानी आद समूद और लूत अलैहि सलाम की कौम, शोएब अलैहि सलाम की कौम, ये सब तबाह बर्बाद कर दी गई और सब लोग देख रहे हैं। दर हकीकत इसमें बहुत सी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो अकले सलीम रखने वाले हैं, यानी जिनकी फितरत सलामत है, जिनको अकल सही दी गई अल्लाह ने दी है, तो वो कभी भी इसके खिलाफ बात नहीं करते और वो जो है उससे नसीहतें लेते हैं, पुरानी जो वाकयात है उनसे इबरतें हासिल करते हैं। अगर तेरे रब की तरफ से पहले एक बात तय ना कर दी गई होती और मोहलत की एक मुद्दत मुकर्रर ना कर दी जा चुकी होती तो जरूर उनका बदला बस ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो बातें ये लोग बनाते हैं उन पर सब्र करो। कोई अजियत पहुंचाए, जबानी अजियत पहुंचाए, कोई बुरा भला कहे तो उस पर सब्र करो और अपने रब की हम्द व सना करो। तो जब कोई खिलाफ बात की जाए आपके तो उसमें दो काम करना है, एक तो सब्र और दूसरा अल्लाह की हम्द व सना के साथ उसकी तस्बीह करो, सूरज निकलने से पहले और गुरूब होने से पहले और रात के औकात में भी तस्बीह करो और दिन के किनारों पर भी, शायद के तुम राजी हो जाओ।
अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे कि शायद तुम राजी हो जाओ मुझसे। शायद कि तुम राजी हो जाओ और निगाह उठा कर भी देखो दुनियावी जिंदगी की उस शान शौकत को जो हमने उनमें से मुख्तलिफ किस्म के लोगों को दे रखी है। वो तो हमने उन्हें आजमाइश में डालने के लिए दी है, यानी किसी की दुनियावी जिंदगी, दुनियावी स्टेटस, दुनियावी माल और दौलत को देखकर तुम्हारी आंखें लंबी ना हो जाएं। और तेरे रब का दिया हुआ रिस्क हलाल ही बेहतर और पाइंदा तर है, यानी अगर तुम्हारे पास रिस्क हलाल आता है, थोड़ा आता है, तो वो बाकी रहेगा और बरकत वाला होगा, और रिस्क हराम होगा, ज्यादा होगा, तब भी इसमें बरकत नहीं होगी। अपने अहलो अयाल को नमाज की तलकीन करो, नमाज की तलकीन करो और खुद भी उसके पाबंद रहो। हम तुमसे कोई रिस्क नहीं चाहते, रिस्क तो बहम अल्लाह देगी। रिस्क तो हम ही तुम्हें दे रहे हैं, यानी अल्लाह फरमाता है कि तुम रिस्क की फिक्र मत करो, रिस्क तो तुम्हें अल्लाह ही दे रहा है। हम तुमसे कोई रिस्क नहीं चाहते, रिस्क तो हम ही तुम्हें दे रहे हैं, और अंजाम की भलाई तकवा ही के लिए है। कहते हैं कि ये शख्स अपने रब की तरफ से कोई निशानी क्यों नहीं लाता, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई मौजजा क्यों नहीं लाता। और क्या इनके पास अगले सहीफों के तमाम तालीमात का बयान वाजे नहीं आ गया? अगर हम उसके आने से पहले इनको किसी आजाब से हलाक कर देते तो फिर यही लोग कहते कि ऐ परवरदिगार, तूने हमारे पास कोई रसूल क्यों ना भेजा, कि जलील और रुस्वा होने से पहले ही हम तेरी आयात की पैरवी इख्तियार कर लेते। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो हर एक अंजाम कार के इंतजार में है, बस अब इंतजार तुम भी मुंतजर रहो। यानी हर कोई कयामत का इंतजार कर रहा है, कोई मौत का इंतजार कर रहा है, सब अपनी सरकशी में जुटे हुए हैं। कोई ये नहीं है कि वो कयामत या मौत आने से पहले उसकी क्या करे, तैयारी कर ले, बल्कि सब अपनी अपनी मौत और अपने कयामत का इंतजार कर रहे हैं। अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा कि कौन सीधी राह चलने वाले हैं और कौन हिदायत याफ्ता है। तो अल्लाह ने फरमा दिया कि वो दिन ऐसा होगा फैसले का कि जिस दिन हर बात खोल कर रख दी जाएगी, कि किसी को कुछ बताने की जरूरत नहीं होगी, कोई गफलत में नहीं होगा, सबकी आंखें खुल जाएंगी। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था कि ये दुनिया जो है ना, इसमें सारे लोग जो है वो सो रहे हैं, सारी दुनिया सो रही है, जब मरेंगे तब जाग जाएंगे। बस अल्लाह ने यही कहा कि जब मरोगे तब जाग जाओगे, तब तब आंखें खुल जाएंगी, अभी सबकी आंखें बंद है, सब अपनी मर्जी से चल रहे हैं। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत एक मौत की जरब लगाएंगे, सबकी आंखें खुल जाएंगी और सब चाहेंगे कि हम अल्लाह के आगे ना बढ़े। तो यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा 17वां पारा मुकम्मल हो गया सूरह तौहा के साथ। हम इंशाल्लाह सॉरी नॉट 17, 16 पारा, 16वां पारा मुकम्मल हुआ है। इंशाल्लाह हम दूसरा पारे की जानिब चलते हैं।